5 ਮਿੰਟ ਦੀ ਬਣਾਉਣੀ ਘੱਟੋ ਘੱਟ। Dui valente. गर्मी बहुत है भैन चो। एक्सीलेटर करके आया, एक्सीलेटर कट करके आए वाले नो थल्ला उतरने वाला एक बारी पता तो लगे वे वही था। ठीक है हाँ सेव हो गई होंगी ये सेव कर हो गई तो थल्ला आ गई ये चलिया कर दी।